मम्मी और पापा में झगड़ा हो जाता है, जिससे मम्मी घर छोड़कर चली जाती है। पापा भी गुस्सा हो जाते हैं और बिल्लू को जंगल में लाकर छोड़ देते हैं। बिल्लू अपने आप को जंगल में अकेला पाके खूब रोता है। तभी वहाँ पेड़ वाला राक्षस आ जाता है और बिल्लू को अकेला देख उसे अपने घर उठा लाता है। घर पे पेड़ और बिल्लू खूब मौज मस्ती करते हैं और वो दोनों अच्छे दोस्त बन जाते हैं। दोनों खेल रहे होते थे, तभी पेड़ देखता है कुछ टेररिस्ट उनकी तरफ आ रहे हैं। टेररिस्ट पेड़ को गोली मार देते हैं, जिससे पेड़ गुस्सा हो जाता है और सभी टेररिस्ट को मारकर बिल्लू को बचा लेता है। इस पेड़ के लिए एक लाइक तो बनता है।